क्या आप जानते हैं आप केवल पानी से भी चिकित्सा कर सकते हैं। अगर आप एक ग्लास पानी को आधा रहने तक या एक चौथाई रहने तक उबाल लें तो ये उष्णोदक बन जाता है। उष्ण का मतलब है गर्म और उदक का मतलब होता है जल। उष्णोदक के बारे में आयुर्वेद में कहा गया है कफमेदो अनिलामग्नम दीपनम वस्ति शोधनम कास श्वास ज्वरहरम पथ्यम उष्णोदकम सदा। यानी बढ़े हुए कफ दोष को कम करने के लिए, वजन घटाने के लिए, अधिक फैट को कम करने के लिए, खांसी और सांस लेने में तकलीफ अगर है, और किडनी के लिए, यूरिनरी सिस्टम के शोधन के लिए उष्णोदक का सेवन हमेशा हितकर है।